आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने फ़ोन की आवाज़ को कैसे बढ़ा सकते हैं, कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका फ़ोन पुराना हो गया, उसमें आवाज़ बहुत ज़्यादा कम हो गई, तो आप अपने फ़ोन की आवाज़ को कैसे बढ़ा सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आपको कॉर्नर पर सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। सर्च करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएगा मोनो ऑडियो का। दोस्तों सिंपली यहाँ पर आपको इस पर टैप करना है। इस पे टैप करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको मोनो ऑडियो का ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आपको इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद दोस्तों, यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आपको सेटिंग में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड का। दोस्तों सिंपली यहाँ पर आपको साउंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पर आपको इस पेज को थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। पेज को स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट का। दोस्तों सिंपली यहाँ पर हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट का। दोस्तों सिंपली यहाँ पर हमें इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर हमें इसके नीचे 2-3 ऑप्शन और देखने को मिल जाएँगे। दोस्तों जैसे आपके कान थोड़े वीक हो जाते हैं, जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है 40, 50, 60, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया जाता है 30 से 60 का। दोस्तों अगर आपके कान बिल्कुल वीक हो जाते हैं, 60 के प्लस जाके 60 के पार जाके ऐसे बहुत कम आवाज़ आने लगती है, आपने देखा होगा लोगों को, तो यहाँ पर आपको दिया जाता है 60 प्लस वाला। दोस्तों यहाँ पर जैसे आपके कान जिस प्रकार से भी काम करते हैं, आपको आवाज़ कम आती है, तो यहाँ पर आपको उसी प्रकार से सेलेक्ट कर लेना है। आपके फ़ोन का जैसे स्पीकर खराब है, तो यहाँ पर आपको 30 से 60 वाला सेलेक्ट कर लेना है या 60 प्लस वाला सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों मेरे फ़ोन में नॉर्मली आवाज़ ठीक-ठाक है, तो मुझे यहाँ पर 30 से 60 वाला सेलेक्ट कर लेना है। इसी प्रकार से आप भी अपने फ़ोन की आवाज़ को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।